सब लोग वहाँ मौजूद थे, कैसे रही मीटिंग बताइए। देखिए, जिला पंचायत की बैठक थी, जिला योजना समिति की बैठक थी। इसमें माननीय प्रभारी मंत्री की अध्यक्षता में बैठक होनी थी, बैठक हुई भी, परंतु जो माननीय सदस्यों की उपस्थिति होनी चाहिए वो उपस्थिति नहीं थी और उदासीनता की वजह से उपस्थिति नहीं थी, इसलिए कि जिला पंचायत सदस्यों को हमेशा उस जिला योजना की समिति में इग्नोर किया जाता है और माननीय विधायकगण, माननीय सांसदगण जब भी रहते हैं उस बैठक में, कभी जिला पंचायत सदस्यों की बात को लोग नहीं सुनते हैं, केवल अपनी बात ही रखते हैं और अपनी बात मनवाते हैं। इसलिए जिला पंचायत के सदस्य कम संख्या में आए थे। ये बहुत ही ख़राब बात है। मैं तो इस सदन में 10-12 वर्षों से आता हूँ जाता हूँ, हमेशा मैं देख रहा हूँ कि ऐसी बैठक बलिया जनपद में कभी जिला योजना की बैठक, ऐसी बैठक नहीं हुई। क्या समस्या रखना चाहते थे आप? अब समस्या ये है कि बिंदुवार समीक्षा होनी चाहिए, हर विषय पर समीक्षा होनी चाहिए, परंतु एक ही बार सारे विषयों को पढ़ दिया गया और पढ़ने के बाद मेज थपथपा करके और उसको पास करा लिया गया। इस तरीके से थोड़ी होता है। जिला पंचायत की बैठक में एक एक विषयों पर चर्चा होती है और जितने हमारे माननीय अधिकारीगण हैं उनसे समीक्षा होती है कि भाई कहाँ कौन सा काम करना है, क्या हो रहा है, लेकिन कोई समीक्षा नहीं की गई। बिल्कुल एक तरीके से कागज में कोरम पूरा कर लिया गया। इसके सिवा किस चीज़ का हंगामा हुआ? हंगामा इसी बात पर हुआ, हमने कहा कि मीटिंग में मात्र 8 ही सदस्य हैं जिला योजना समिति के, जबकि जिला योजना समिति के 25 सदस्य जिला पंचायत से जाते हैं, बाकी पदेन सदस्य आते हैं, हमारे माननीय सांसद और विधायकगण भी उसके सदस्य हैं, लेकिन जिला पंचायत से सदस्यों की उपस्थिति बहुत कम थी। इस बात को हमने रखा तो माननीय जनपद के हम लोगों के मंत्री हैं उपेंद्र तिवारी जी ने और प्रभारी मंत्री जी ने ये कहा कि भाई सदस्यों की उपस्थिति कम रहती है, माननीय मुख्यमंत्री जी का निर्देश है कि उपस्थिति कम हो, इसके बाद भी इसको टाला न जाए, मीटिंग को करा लिया जाए। इससे तो मुझे लगता है कि ये अच्छी बात नहीं है। सदस्यों की उपस्थिति होनी चाहिए। जब तक सदस्य उपस्थित न हो तब तक सदन कैसे चल सकता है। मैं संजय यादव, सदस्य जिला पंचायत बलिया।